HT News, India, सच के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया, और मैं हिंगणघाट येथील म्हाडाच्या घरावर दिव्यांग करणार कब्जा डॉक्टर उमेश वावरे यांच्या नेतृत्वात दिव्यांग लोकांना म्हाडा येथे राहायला द्या अशा मागणीचे निवेदन उपविभागीय अधिकारी मार्फत जिल्हाधिकाऱ्यांना देण्यात आले याआधी निवेदन देण्यात आले होते तरी पण शासनाच्या वतीने कोणताही निर्णय झाल्याचे दिसून येत नाही बांधवांकडून सत्तावीस जुलै दोन हजार चोवीस रोजी माननीय मुख्यमंत्री महोदय यांना जिल्हा अधिकारी वर्धामार्फत निवेदन सादर करून लवकरात लवकर कारवाई करण्याची मागणी केली आहे तरी सुद्धा दोन महिन्यानंतर दिव्यांग बांधवांकडून या अंमलबजावणीची वाट पाहत आहे शासन दरबारी अजून काही हालचाली अजूनपर्यंत दिसून येत नाही तरी आपण येणाऱ्या आठ दिवसाच्या आत तोडगा काढला नाही तर दिव्यांग स्वतः घेऊन हिंगणघाट येथील घरावर कब्जा करतील याची योग्य ती दखल घेऊन रितसर ताबा दिव्यांग बांधवांच्या नावावर करून घ्यावा अन्यथा दिव्यांग बांधव जबरदस्तीने ताबा मिळवतील व परिस्थिती चिघळली तर शासन जबाबदार राहील असे निवेदन माननीय उपविभागीय हिंगणघाट तसेच माननीय तहसीलदार व ठाणेदार साहेब व नगर परिषद हिंगणघाट यांना देण्यात आले यावेळी डॉ उमेश वावरे मनीष कांबळे अरुण टेकाडे दिव्या दुबे अंकुश ठाकरे मनोज बोटकवार शालिकराव भोयर रमेश दामुनकर उमाकांत कावडे अक्षय पवार मीना निरबट कविता सहारे वसंता गुळघाणे कलावती सहारे राजेंद्र वानखेडे चंदा वानखेडे हसन अली प्रवीण कावड़े प्रवीण आबड़कर, राजेश खानकुरे उपस्थित होते न्यूज़ मुख्य संपादक अब्दुल कदीर आज एस डी मैडम को और माननीय तहसीलदार साहब को हमने डेपुटेशन दिया है डेपुटेशन इसीलिए दिया है कि हमने दो बार डेपुटेशन ऑलरेडी डे दे चुके हैं। एक चौबीस छ को और दूसरा सत्तावीस सात को कि हमारी जो मांग है कि जो हिंगन घाट में माड़ा कॉलोनी के जो क्वार्टर है बहुत सालों से गिरे है उसमें रहने के लिए कोई तैयार नहीं है और वो जीर्ण होने के परिस्थिति में है ऐसे परिस्थिति में अगर तुमने ये दिव्यांग लोगों को रहने के लिए दिया है तो बहुत अच्छा हो जाएगा और उनके जीवन में थोड़ी सी प्रगति हो जाएंगी क्योंकि क्या होता है उनके घर वाले भी अभी आजकल उनको रखने के लिए तैयार नहीं होते और बहुत सारे लोग हैं उसके घर में जगह भी नहीं है और ऐसे परिस्थिति में इनका कोई काम करने के लिए तैयार नहीं ऐसे परिस्थिति में अगर तुमने ये वन बी के फ्लैट सबको दिया तो ये अच्छा हो जाएगा अभी ऑलरेडी हमने दो डिप्यूटेशन दिए है तो दो डेपटेशन में शासन प्रशासन ने कोई भी एक्टिविटी की नहीं अभी ये दिव्यांग लोग मेरे तरफ आए और उन्होंने बोला है कि हम अभी माड़ा कॉलोनी में कौन से भी हालत में जाके कब्जा लेंगे कब्जा करेंगे और वहां रहेंगे तो मेरी यही मांग है अगर वो माड़ा कॉलोनी में घुस गए और कुछ कोई प्रकार हो गया उसके लिए शासन प्रशासन जवाबदार रहेंगे हम कोई जवाबदार रहेंगे नहीं आज लाड़की बहन योजना है उनको डेढ़ हजार दे रहे और ये अंधे हैं जिनसे पैर से चलना नहीं होता ऐसे लोगों को तुम डेढ़ हजार देते है। उनको दस हजार क्यों नहीं देते महीना तो गवर्नमेंट ने इनके तरफ सोचना चाहिए और उनको मुख्य प्रवाह में लेके आना चाहिए तभी अपने महाराष्ट्र की और देश की प्रगति होगी तुम एक्चुअली ये दिव्यांग लोग और जो गरीब पिछड़े लोग है उनके तरफ नहीं देती इसलिए महाराष्ट्र अपना पीछे जा रहा है तो हमारा ये अभी आखिरी अल्टीमेटम है इसके बाद में अतिक्रमण करके या कब्जा करके तो वो कभी भी घुस सकते हैं माड़ा कॉलोनी में इसलिए रीत सर तुम एक सबको बुलाओ अपेशन ले लो और उनके नाम पे वो कर दो तभी वो रुकेगा कारवा अदरवाइज कौन से भी हालत में वहां अतिक्रमण हो जाएगा प्रशासन उसको जिम्मेदार रहेगा खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए एच न्यूज इंडिया